हेलो दोस्तों, सुबह के बजे 5 और हम उठ चुके हैं। जो को उठाता हूँ अभी, फिर हम भी निकलते हैं गाड़ी लेके। ठीक है, 6 पहुँची जी। अब उठ रहे हैं, अब जा रहे हैं चाय पीने। चाय पी के निकलेंगे। कर दी अपनी गाड़ी को यहाँ पर खड़ी। अब हम यहाँ एक होटल पर रुके हैं, यहाँ पर हम खाएंगे खाना, फिर यहाँ से निकलेंगे। बोतल कर लेता हूँ पानी की। दोस्तों खाना वाना खा लिया है, पानी की बोतल भी भर ली है और अब जो आ रहे हैं, फिर हम निकलेंगे घर के लिए, जयपुर के लिए। जयपुर गाड़ी खाली होगी हमारी। और वीडियो में बने रहे, वीडियो देखते रहे, मस्त मस्त मोमेंट बताएंगे हम आपको रास्ते में। टोल प्लाजा पे, और यहाँ पर हमने बादाम शेक पिया है। बादाम शेक पीने के बाद अब हम यहाँ से निकल रहे हैं। यहाँ से जाएंगे सीधा, और ये है अपनी गाड़ी। ये मैंने मेरा हथियार, फिर मैं चेक करने लग गया हूँ मेरे टायरों को। गाड़ी के सारे टायर चेक किए। अब आपका भाई चलाएगा गाड़ी और दिखाएगा आपको। फर्स्ट टाइम गाड़ी चला रहा हूँ। तो दोस्तों, तो आपके भाई ने थोड़ी बहुत गाड़ी चलाई, लेकिन वीडियो नहीं बना पाया। मैंने आपको भी दिखा था। हाँ, गाड़ी पे डर लग रहा था मेरे को बहुत सारा, लेकिन फिर भी मैंने चलाई गाड़ी। कभी गाड़ी इधर जाती है, कभी इधर जाती है। स्टीयरिंग थोड़ा समझ में नहीं आ रहा है, आ जाएगा, बहुत जल्द आ जाएगा और सीख जाऊंगा गाड़ी। और अभी हम यहाँ रुके हुए हैं, गाड़ी के टायर वायर चेक कर रहे हैं। फिर मिलते हैं आपको आगे के सफ़र में, तब के लिए ऑल द बेस्ट। दोस्तों, हम रुके हैं बाबा रामदेव ढाबा पे। यहाँ पियेंगे हम चाय, बोतल भरेंगे और निकलेंगे। यहाँ पर लग रहा है ट्रैफिक बहुत ही भयानक वाला। यहाँ पर हम आ रहे हैं आगे धीरे धीरे।